क्या आप कभी कभी महसूस करते हैं कि आपकी जिंदगी में सब कुछ होने के बावजूद एक कमी सी है, जैसे खुशी, शांति और समृद्धि कहीं खो सी गई है? तो इस नवरात्रि 3 अक्टूबर से लेकर 11 अक्टूबर तक सुबह 5:45 बजे मैं लेकर आ रही हूँ एक खास वर्कशॉप, अबंडेंस विद होपोनोपोनो। ये एक एंशिएंट हवाइन टेक्निक है जो फॉरगिवनेस के जरिए आपको अबंडेंस रिलेटेड अपनी सारी ओल्ड शेयर्ड नेगेटिव मेमोरीज को क्लींस करके आपके अंदर की शक्ति को जगाने और जिंदगी में हर तरह की अबंडेंस को अट्रैक्ट करने में मदद करेगी। तो चलिए मिलते हैं इस वर्कशॉप में और साथ मिलकर अपने सपनों की उड़ान को पंख देते हैं। टाइप registration in comments and we will share payment link and WhatsApp link to join our amazing group for abundance। abundance यानी समृद्धि आपका इंतजार कर रही है।